एक बंदर बार में फंस गया। पानी चारों तरफ था और वह डर गया। तभी एक खरगोश आई और अपने पंखों जैसा बड़ा कान फैलाकर बंदर को उठाकर दूर एक रेगिस्तान में ले गई। रेगिस्तान में बंदर भूख और प्यास से परेशान बैठ गया। तभी वही खरगोश एक जूस से भरे ट्रैक्टर में वापस आई। बंदर उसमें कूद गया, मजे से नहाया, जूस पीता रहा और खुश हो गया। लेकिन अचानक खरगोश रोने लगी।